यह औरत इस डॉगी को यहां से भगा देता है और वहां पर अपने बेटे का फोटो खींचने लगता है और तभी ऊपर से पत्थर गिरने लगता है और डॉगी यह देख लेता है। डॉगी भाग के आता है और इस बच्चे को बचाता है और यह पत्थर डॉगी के ऊपर गिर जाता है। तभी यह औरत डॉगी को डांटता है और अपने बच्चे को लेकर वहां से चला जाता है। उसके बाद यह बेचारा डॉगी रोने लगता है। यह बेचारे जानवर भले कुछ बोल ना पाता हो, लेकिन वह सब कुछ समझता है। इसलिए दोस्तों, बिना सोचे समझे किसी बेजुबान जानवर को तकलीफ नहीं देना चाहिए।